ये इंदौर की सेवाभावी महिला डॉक्टर संगीता वाधवानी है। साई भक्त है, संकल्पवान और संवेदनशील होने के साथ सहृदय व्यक्तित्व की धनी है। ताल्लुक जरूर सिंधी समाज से रखती है, लेकिन जब बात सेवा की हो तो डॉक्टर संगीता जी किसी भी जगह किसी भी जरूरतमंद के करीब वक्त बेवक्त नजर आ जाती है। सेवा का पर्याय बन चुकी संगीता जी की यही खूबी सिंधी समाज तो ठीक अन्य समाजजनों को प्रभावित कर गई। ऐसे में पिछले दिनों एक आयोजन में जहां तमाम समाज के आम से लेकर खास लोग मौजूद थे, वहां सार्वजनिक रूप से संगीता जी का अभिनंदन किया गया। आयोजन इंदौर के उषा नगर में रहने वाले भंडिया परिवार का था, जिसके पितृ पुरुष श्री कृष्णकांत भंडिया के आशीर्वाद की संगीता जी कृपा पात्र बनी रही। पिछले दिनों भंडिया जी दुनिया छोड़कर चले गए, लेकिन जाते जाते जो संदेश परिजनों को दिया उनमें सेवा की प्रतिमूर्ति संगीता जी के सम्मान की बात शामिल थी। भंडिया परिवार ने यह सम्मान सार्वजनिक रूप से करते हुए संगीता जी को 1,11,000 रुपए की नगद राशि भी भेंट की। उद्देश्य यही था कि सेवा का जो अंतहीन सिलसिला है वो किसी न किसी रूप में चलता रहे। अपने सम्मान से भावुक हुई संगीता जी ने कहा कि वो सिंधी समाज से ताल्लुक जरूर रखती है, लेकिन आज जिन अलग अलग समाजजनों की मौजूदगी में यह सम्मान मिला वो जीवन भर अविस्मरणीय रहेगा। अपने सम्मान से स्वागत करें, क्योंकि बाबूजी की डॉक्टरी संगीता दीदी थी। कुछ भी बात हुई तो बोले यार सबसे पहले संगीता के फोन लगा। तो दीदी का ऐसा प्रेम बाबूजी के साथ रहा और निस्वार्थ भाव से बाबूजी की सेवा भी की और समाज सेवा भी वो करती आ रही है। आपको हम प्रणाम करते हैं। 1,11,000 की राशि पेश संगीता जी को मालूम